ओ माय गॉड, ये क्या है? ओह ओ माय गॉड, ये बच्चा रो कैसे रहा है? ओह बेबी, क्या हुआ? ये देखो, किसी ने मुझे और मेरी मम्मा को यहाँ पे लटका दिया। ओह नो नो, ओहो प्लीज़ मेरे बच्चे को कोई बचा लो, प्लीज़ मेरे बच्चे को कोई बचा लो। इसकी मम्मा तो हेल्प के लिए बुला रही। अरे ये बेबी तो रो रहा है। ओह माय गॉड, ये बेबी तो कितना ज़्यादा रो रहा है। ओहो ये क्या, इस जंगली जानवरों ने घेर रखा है। ओहो ओह, ये जेब्रा। ओह माय गॉड, ये तो लेट के इनके ऊपर शिकार करने की कोशिश कर रहा है। अब मुझे इनकी हेल्प करनी पड़ेगी। प्लीज़ मेरे बच्चे को बचा लीजिए। ये रहे इसकी मम्मा। ओह माय गॉड, कैसे बचाऊं मैं इन लोगों को? ओहो चलो सोचते हैं कुछ कैसे बचाया जाए इन्हें। ओहो ओहो ओह ओह वाह, हमें मिला एक मोबाइल। ओह वाह, आई एम सो हैप्पी। वाह, हाँ हाँ, हेलो हेलो, ये लो भैया बात करो। प्लीज़ हमारे बेबी को और मम्मा को बचा लीजिए। प्लीज़ किसी हेल्प की भेजिए, किसी हेल्प भेजिए। ओहो किसी को हेल्प करनी। अरे भैया सही से तो बोलो कि हेल्प के लिए भेजो। ओहो फिर से फ़ोन करती हूँ। ओ ये तो गाना गा रहा है, बंद करो। इस पैनिक सिचुएशन में हमें गाना नहीं सुनना। बंद कर दिया मैंने। ओ नो, ओ नो नो, यस यस, हाँ भैया भैया किसी को भेजिए। देखिए यहाँ पे 2 लोग फंसे हुए हैं। ओह माय गॉड, और ये गाना सुना रहा है मोबाइल। बहुत गंदा मोबाइल है। ओह मुझे एक मिली। वाह, ये तो एक प्यारी सी गन है। भैया ये गन मैं ले जाऊँ? हाँ हाँ ले जाइए। ओहो चलो चलो, इन भैया ने ऑर्डर दे दिया है। ओहो ये देखो, यहाँ पे ये बच्चे खेल रहे थे। ओह चलो इससे शूट करते हैं। ओह इस टाइगर को गिराते हैं। 1 2 3 एंड ओह नो, लगता है ये गोली ही खराब है। ओह माय गॉड, चलो इस बंदूक से मारते। ये टिंग टिंग टिंग, ये इसका तो मार मार के मैं कचूमर निकाल दूंगी। छोड़ो बच्चे को, छोड़। रुक जाओ बच्चे, पैनिक मत करो, पैनिक मत करो। मैं इसे भी मारती हूँ। गैंडा भी गिर गया, ये हाथी भी गिर गया। ओह चलो चलो चलो, इन बच्चों को बचाते हैं। ओहो हो, ओ प्यारे बच्चे। अरे रो नहीं बेबी, रो नहीं, मैंने तुम्हें बचा लिया है। थैंक यू। ओह नो, ये तो फिर से गिर गया। ओह नो नो नो, रो नहीं बेबी, रो नहीं, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। अरे ये कहाँ गया इसका बास्केट? ये रहा इसका बास्केट। वाह हा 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 हा, थैंक यू मम्मा, थैंक यू। मेरी मम्मा को ही बचा लीजिए आंटी, प्लीज़ मेरी मम्मा को बचा लीजिए। ये लो, तब तक तुम इससे खेलो। ओह ये अच्छा नहीं है, मैं इसे दूसरा खिलौना ला के देती हूँ। चलो तब तक तुम इससे खेलो बेबी, मैं तुम्हारी मम्मा को भी लेके आती हूँ। ओ ये मम्मा इसकी है। आ जाइए मैडम, ये आपका बेबी वहाँ पहुँच गया है। ओहो अच्छा, वो ये कैमल इसी में गिर गया। अरे आप मत गिरिए, आप मत गिरिए। चलिए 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 अपने बेबी के पास, ये रहिए अपने बेबी के पास, ये लीजिए। ओह ये रहा आपका बेबी। थैंक यू, आपने मेरे बेबी को बचा लिया। मोस्ट वेलकम, मोस्ट वेलकम। ओहो ये रहा सब्जियों का गाड़ी। चलो इनको सब्जियां दे देते हैं, बेचारे कब से भूखे होंगे। चलो ये लीजिए, ये लो बेबी कैरेट खा लो। नहीं मुझे चॉकलेट खाना है, मुझे अरे ये बहुत शैतान बच्चा है, इसे मैं दे रही हूँ कैरेट खाने के लिए, तो इसे चॉकलेट खाने। लीजिए आप खा लीजिए। ओके मैं खा लूँगा, मेरा बच्चा थोड़ा बहुत शैतानी करता है इसीलिए। मुझे चॉकलेट। अरे बेबी तुम ये ले लो। ओके आंटी मैं अभी चुप हो जाता हूँ, मेरे लिए आप चॉकलेट लेके आना जल्दी से। ओके ओके मैं एक गाड़ी चलाता हूँ। ओके चलाओ चलाओ चलाओ। बच्चा बहुत शैतान है इनका। ओहो ये देखो घूम घूम करके गाड़ी। तुम यहीं पे बैठो, मैं उन जंगली जानवर को सबक सिखा के आती हूँ। ओहो वाह, ये तो इसी गड्ढे में गिर गया। चलो और जानवर, अब तुम्हें समझ में आएगा कि किसी को हर्ट नहीं करना चाहिए। ओहो ये देखो, ये गैंडा भी यहीं पे गिरा, इसे भी इसमें फेंक देते हैं और यहाँ से इसे मिट्टी से ढक देंगे। ये इन लोग को यहीं पे छुपा देते हैं कि ये दूसरे को हर्ट ना कर पाए, इस हाथी को भी। और कहाँ गया एक जानवर और? ओह नो, ओहो ये रहा। ओहो ये रहा टाइगर। ओह चलो इनके ऊपर मिट्टी डाल देते हैं हम लोग, जल्दी जल्दी। ये देखो मिट्टी से ढक दो इन्हें। ओहो चलो चलो मिट्टी डालते रहो बच्चों, डालते रहो। ओहो ये ढक जाएंगे खुद ही। चलो इन्हें छोड़ दो और इनको एक बार और बंदूक से मारो। अब शैतानी मत करना, अब शैतानी मत करना।
पड़े रहो यहीं पे, हम लोग तो चले खेलने। ओहो वाह, ओहो ढोलक पीटने वाले भैया, वाह, ओहो ओहो वाह, बहुत अच्छा ढोलक है। और ये क्या है? एक डक। चलो इसे चला के देखते हैं, ये चलता है क्या? प्यारा सा डक। वाह देखो इस कैसे चलता है बच्चों। ओहो ये इसमें एक डोरी है, इससे चलता है। वाह ओहो, ओ ये दूसरे डक से जाके लड़ गया। वाह ये देखो, ये तो पंख फड़फड़ाया आपने। वाह चलो अब हम चलते हैं। बाय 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 बाय।